आलसी बिल्ली और अलार्म घड़ी। सुबह सुबह एक आलसी बिल्ली गहरी नींद में थी। तभी त्रिंग त्रिंग अलार्म घड़ी बोली, उठ जाओ। बिल्ली नींद में बड़बड़ाए, रुक जाओ यार, जब अमीर बनूंगी तब उठूंगी। घड़ी ने आंखें घुमाई, तो फिर तू कभी नहीं उठेगी। दिन बीत गए, कोई मछली नहीं, कोई मजा नहीं। बिल्ली भूखी, थकी और उदास हो गई। वो रोती हुई बोली, माफ कर दो, अब सच में उठूंगी। घड़ी मुस्कुराई, चलो फिर से कोशिश करो। अगली सुबह त्रिंग त्रिंग बिल्ली उछल कर बोली, तैयार हूं, सीख। सफलता स्नूज बटन दबाने से नहीं मिलती, उठो और मेहनत करो।